गाइस आज देखते हैं विलन का हरिकेन हाइड्रा कैसे है। दिस इज़ अ फ्रेश ब्लू कैटेगरी फ्रेग्रेंस जो ब्लू डी शनेल एक आइकॉनिक फ्रेग्रेंस है, उसका क्लोन है। इट ओपन्स विद अ फ्रेश बर्गमॉन्ट सिट्रस काइंड ऑफ नोट, बट द गेम चेंजर हियर इज जो सैंडलवुड नोट है इधर बहुत ही प्यारा है। इट्स अ वेरी सेफ डिपेंडेबल परफ्यूम इफ़ यू आर एन ऑफिस गोअर। अगर आप कॉलेज गोअर हो या स्कूल भी जाते हो, यू कांट गो रॉन्ग विद दिस। एक्सट्रीमली सेफ, not harsh, not in your face, but at the same time it makes its presence felt. For under 300 rupees you can't go wrong with this. बढ़िया फ्रेग्रेंस है, बहुत ही धमाकेदार खुशबू है। बस एक ही शिकायत है, दैट्स नॉट लास्टिंग। आई थिंक यू गेट अबाउट 3 hours, मैक्सिमम 4 hours, तो रीस्प्रे करना पड़ेगा। छोटा बॉटल है, आप कैरी करके यू कैन रिफ्रेश योर सेल्फ विद दिस, बट it is total bang for the buck. Go for it, especially if an office goer. Thank you.